3 हाईटेक पोल्ट्री फार्म्स एक साथ चलाना कोई मजाक नहीं है दोस्तों। और आज चिक्स को आए 20 दिन हो गए, पर एक ऐसी चीज हुई जो बड़े बड़े फार्मर्स को नुकसान करा देती है। पिछले 20 दिनों से हम आपको अपने फार्म्स की हर छोटी से बड़ी अपडेट दे रहे हैं। 2 फार्म्स में सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल है, पर अचानक चिक्स में हल्का साउंड आया जो कि सीआरडी का सिम्टम्स है। लेकिन डरने की कोई बात नहीं है। सही टाइम पर सही दवा देकर हमने इसे पूरी तरह कंट्रोल कर लिया है, क्योंकि हमारा टारगेट एक ही है, मैक्सिमम मैनेजमेंट इक्वल टू मैक्सिमम प्रॉफिट। और सीआरडी को शुरू में ही कंट्रोल करना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो भारी नुकसान भी हो सकता है। अगर आप भी पोल्ट्री फार्म चलाते हैं तो अभी कमेंट्स में पोल्ट्री लिखें, और अगर अपने फार्म से तगड़ा प्रॉफिट निकालना चाहते हैं तो अभी फॉलो करें रूट्स एंड रेवेन्यू।